कौन सा ट्रैक्टर बिक रहा हो तुम्हारा? पावर ट्रैक। कहाँ को है बताओ ते? कितने में दे रहा है? 9 लाख रुपया में ट्राली, रोटावेटर और प्लाव और पंजा। 9 लाख कछु कम नहीं हुई है? अब वो नहीं हो सकती। तुम क्या कर रहे थे? किताब ले जाओ। ये नहीं, पावर ट्रैक 55 है, 55।